Hi everyone, I am Muskan Soni and आज का session हम वैद्य संजय के साथ करने वाले हैं. This is the first time for me doing a session in Hindi, so bear with my Hindi. But yeah, let me just introduce myself first. I'm a fourth year BMS student. I'm doing my BMS from Gujarat Ayurveda University. Let me introduce Sanjay sir to you all. A lot of you must be knowing him, but let me still introduce, you know. So the first and foremost thing, he is my guru. I follow him like anything, and the personality that he has, he is extremely vibrant personality and still a lot spiritual, and he's a Nadi Vaidya first of all, and he's an expertise in the parasurgical procedures of Ayurveda, like Vidh Karma, Agni Karma, रक्त मोक्षण, यू नो. एंड अब तक अगर हम ट्रैक रिकॉर्ड करना चाहें, देन ही हैज़ परफॉर्म लाइक मोर देन 10,000 अग्निकर्म टिल डेट, विच इज़ इनसेन. एंड ही हैज़ बीन प्रैक्टिसिंग आई गेस सिंस 2012, एंड ही इज़ ऑल्सो मोटिवेशनल स्पीकर. ही इज़ अ लाइफ कोच. आई कैन टेल यू दैट ही इज़ अ लाइफ कोच, बिकॉज द वे ही ट्रेन्स हिज स्टूडेंट्स, इवन दो ही डजेंट अलाउ अस टू कॉल अवरसेल्व्स हिज स्टूडेंट्स, but we are his students. So the way he trains his students, you know, he shows us our qualities, he motivates us. So I can surely say that he is a life coach. But even the government of Gujarat has given him an award of, you know, like for working in Ayurveda and for being a corona warrior. And he has been I guess also awarded as one of the best physicians, Ayurveda physicians. So without further ado, I'll just invite Sanjay sir, and we'll start with the session. Aaj ka hamara topic hai is that, you know, can Ayurveda be a global healthcare system? So hello sir, hi. Hi. Namaste. Namaskar. Namaste. Namaste. Namaskar. Kaise hain aap? Main ekdam badhiya hu, aap kaise ho? बस एकदम बढ़िया. आपको मेरी आवाज सुनाई दे रही है अच्छे से? एकदम परफेक्ट. और बाकी okay. सबको हमारी, हम दोनों की आवाज ठीक से सुनाई दे रही है? हाँ. जय सुश्रुत, सभी को जय सुश्रुत. ओके ओके. सो मैं बस आप ही का इंट्रोडक्शन दे रही थी एंड कह रही थी, यू नो हाउ यू हैव डन वेरियस पैरासर्जिकल प्रोसीजर्स with karma, agni karma, rakt mokshan and everything. So without further ado, mujhe bas aaj ka session start karna hai because I'm very excited. So same here. Yeah. So mera pehla sawal, like straightforward, aapse yahi hai ki do you think ki Ayurveda ek global healthcare system ban sakta hai? Mujhe doubt hai ban sakta hai iske upar. क्योंकि ये ऑलरेडी है. ग्लोबल सिस्टम बनना मेडिसिन का, पहले तो हमें ये सोचना चाहिए कि ग्लोबल पार्ट या ग्लोबली एक्सप्लोजर करना आयुर्वेद के लिए किस तरह से मतलब बन सकता है या नहीं बन सकता. ये सोचने के पहले हमें ग्लोबली जो काम करना है उसके बारे में अच्छे से सोचना चाहिए सबसे पहले. तो ग्लोबली एडॉप्टेड जो मेडिकल पैथी या सिस्टम होनी चाहिए वो कैसी होनी चाहिए, उन सबके सारे के सारे कैरेक्टरिस्टिक्स आयुर्वेद में ऑलरेडी इनबिल्ड है. जब तक ये पैरामीटर बने भी नहीं थे तब से आयुर्वेद में ये सारी कुछ चीजें है. इट इज द ओल्डेस्ट मेडिकल सिस्टम इन द होल वर्ल्ड. बराबर है. तो उसके अंदर सारे ही कुछ इनबिल्ट क्वालिटीज रहे हैं, तो सिर्फ और सिर्फ वही ये कर सकता है. To the point, straight forward, short and sweet. So Ayurveda has, like it deserves to be a global healthcare system. Of course. And बहुत सारे people, especially these days, बहुत महीनों से ये चल रहा है that people claim कि Ayurveda cannot be, you know, for emergency medicine, या फिर आयुर्वेदा जल्द से रिजल्ट्स नहीं देता, या फिर वो सर्जरीज में काम नहीं आता, राइट?
So what do you have to say to those people who say that, you know, Ayurveda has nothing to do with emergencies and surgeries? That sarcastic smile on my face tells everything. ये जब भी मुझे सवाल पूछा जाता है ना, मैं इस सवाल के ऊपर हंस देता हूँ कि मतलब क्या ही जवाब दे अब इन सबको. पहले भी मैंने बताया हुआ है कि ये जो सारी पैरासर्जिकल प्रोसीजर से इसके अलावा भी जो हमारी मेडिसिन्स है वो सारी बहुत ही जल्दी से काम करती है, बहुत ही क्विकली. मतलब अगर मैं एग्जांपल देना चाहूं तो लाइव घंटों तक चल सकता है. आप जिस जिस चीज में, जिस एरिया में मुझसे पूछे, मैं सारी इमरजेंसीज में आपको मेडिसिन, आपको सर्जिकल पैरासर्जिकल प्रोसीजर्स बता सकता हूँ आयुर्वेद की, कि क्या कुछ चीजें इसके अंदर तुरंत रिजल्ट देगी. बहुत सारे गुजरात के और इंडिया के बहुत सारे ऐसे वैद्य हैं जो हार्ट में, कैंसर में, इमरजेंसी में बहुत अच्छा काम करते हैं. उसके अलावा जो विद्य कर्म है वो इमरजेंसी में बहुत ही ट्रमेंडस, बहुत ही जल्दी से, बहुत ही इमरजेंसी में आपको फ्रूटफुल रिजल्ट देता है. उसके अलावा अग्निकर्म तो सबको पता है कि पेन मैनेजमेंट के लिए बहुत अच्छा है, लोगों तक ये बात पहुंच चुकी है, ये भी बहुत अच्छी बात है. पर हमारे वैद्य जितने भी जुड़े हुए उन सबसे मैं ये बताना चाहूंगा कि अग्निकर्म सिर्फ पेन मैनेजमेंट नहीं है, वहां तक अटके ना रहे, उसको बहुत अच्छे से एक्सप्लोर करे. उसके अंदर बहुत सी ऐसी चीजें हैं जिसको एडप्ट करके हम लोगों को और सही तरीके से और ज्यादा अच्छे से सर्व कर सकते हैं और अच्छे से आयुर्वेद का पोटेंशियल दिखा सकते हैं. तो बहुत सी ऐसी चीजें हैं जो कि इमरजेंसी में बहुत अच्छे से काम आती है. अपार्ट फ्रॉम दैट, मेडिसिन की अगर बात की जाए तो मेडिसिन में भी सिर्फ रस शास्त्र की औषध नहीं, त्रिकटु चूर्ण भी बहुत अच्छे से तुरंत रिजल्ट दे सकता है. अगर आपके पास कोई पेशेंट आता है और ये बोले कि आयुर्वेद दवाइयां जल्दी से काम नहीं करती, तो हमारे सर एक थे, वो हरितकी का एक प्रकार है, उस प्रकार को अगर हाथ में लिया जाए तो भी विरेचन हो जाता है. अच्छा, उसको अगर हाथ में पकड़ा जाए तो भी विरेचन शुरू हो जाता है. उस प्रकार की बात करते हैं कि सिर्फ हाथ में पकड़ने से, खाना तो बहुत दूर की बात है, हाथ में पकड़ने से अगर विरेचन हो जाता है तो इससे फास्ट एक्टिंग आपको क्या चाहिए, एक्सपेक्ट क्या करते हो आयुर्वेद से, इससे ज्यादा अच्छा. अगर कोई नहीं समझता है तो उसको त्रिकटु बचा है, पिपली है, मरी चीजों, जो भी कॉम्बिनेशन आपके पास है उसमें से किसी एक का प्रधमन नस्य दे दो. हर बार अग्निकर्म करना जरूरी नहीं है, एक ही चूर्ण पकड़ो और उसका प्रधमन नस्य दे दो, वो मानने लग जाएगा कि आयुर्वेद कितना फास्ट एक्टिंग है. आप ये जो प्रधमन नस्य की बात कर रहे हैं, कुछ दिनों पहले जब हमारे ऑनलाइन क्लासेस शुरू नहीं हुए थे, जब ऑफलाइन क्लासेस चल रहे थे, तभी हमारे प्रिंसिपल सर ने हमें एक लाइव एग्जाम्पल कहा था कुछ ही देर पहले. वो करके आए थे हमारी क्लास में लेक्चर लेने, दैट एक लड़की हमारी प्रिमाइजेस के, वो अचानक से बेहोश हो गई, शी गॉट फेंट एंड दे सडनली केम टू हमारी कॉलेज में आए एंड एवरीथिंग, एंड प्रिंसिपल सर ने तुरंत ही वचा चूर्ण का यू नो प्रधमन नस्य उन्हें दिया, एंड विद इन टू मिनट्स शी वॉज कॉन्शियस अगेन एंड शी गॉट लाइक यू नो. तो हाँ, दिस इज ट्रू. वचा इंद्रिय का अवबोधन करती है, मतलब उनको कॉन्शियस करती है. और हम जो कुछ भी ग्रहण करते हैं, हमारा जो कुछ भी एक्सेप्टेंस है, वो हमारी इंद्रियों के थ्रू ही होता है. सिर्फ ज्ञानेंद्रिय नहीं, ज्ञानेंद्रिय, कर्मेंद्रिय और उभय इंद्रिय, ये संज्ञापन या फिर इंद्रिय का अवबोधन करना, वो वचा का कर्म है. तो इसीलिए वचा वहां पे चूज करके प्रधमन नस्य देना इज द आइडियल ट्रीटमेंट. इसी वजह से सर ने जो भी युक्ति लगाई, उसी वजह से तुरंत ही रिजल्ट मिल गया. अभी ये आपने एक लाइव एग्जांपल दे दिया कि इमरजेंसी में आयुर्वेद कितना जल्दी से काम आता है. क्या आप ऐसे कोई आयुर्वेद सारी इमरजेंसी में काम कर सकता है और कर ही रहा है, कब से कर रहा है, ऐसा नहीं है कि अभी से कर रहा है या मैं कुछ चीजें एक्सप्लोर करनी जरूरी है, बस उसको प्रैक्टिस में इम्प्लीमेंट करो सारी कुछ चीजें. सबसे पहले तो वैद्य ये बिलीव करना शुरू करे, अगर आपको सर दर्द हो रहा है
तो बजाय इसके कि तुरंत सरदर्द के मतलब शिरोशू के रोगाधिकार में जाके वहां से कुछ मेडिसिन पढ़ के खुद के ऊपर उसका प्रयोग करना शुरू करो, सरदर्द या शिरोशूल का निदान जो है उसके बारे में सोचो, संप्राप्ति जो है उसके बारे में सोचो और उसके अकॉर्डिंग ट्रीटमेंट करो, तब आपको पता चलेगा कि आयुर्वेद कितना फास्ट एक्टिंग है। सिर्फ सरदर्द हुआ और आपने तुरंत वहां से रोगाधिकार में से एक मेडिसिन पकड़ के ले ली और मेडिसिन इफेक्ट नहीं करी और उसके बाद आप कुछ पेन किलर की तरफ जा रहे हो और बोल रहे हो कि आयुर्वेद इफेक्टिव नहीं है, दैट इज नॉट एट ऑल ट्रू, ये कर ही नहीं सकते, ये पॉसिबल ही नहीं है। अगर आपका निदान वृक्ष सेवन है या फिर वायु का है, आपने अगर बाइक के ऊपर बहुत ज्यादा ट्रैवलिंग किया है, आप सर के ऊपर हेयर ऑयल की मसाज नहीं कर रहे हो, तो वो रुक्ष गुण बढ़ने की वजह से आपको शिरोशूल हुआ है, तो उसके अंदर स्नेहन इज द ओनली ट्रीटमेंट। आप स्नेहपान करना है तुरंत और के ऊपर तेल की या फिर घी की मालिश, फिर स्नेह द्रव्य की मालिश करनी है, तो तुरंत आपका सिर दर्द विद इन 2 to 5 minutes सबसाइड हो सकता है, बजाय इसके कि आप वहां पे जाके कुछ बहुत सारे करें या फिर फॉर्स ले। तो जैसा जैसा निदान है उस तरह से ट्रीटमेंट अगर की जाए बहुत अच्छे से रिजल्ट देता है। ट्रू. क्या आप अपनी प्रैक्टिस के कुछ ऐसे एग्जांपल्स दे सकते हैं? आई एम श्योर बहुत सारे एग्जांपल्स होंगे, बट क्या आप ऐसे कोई एग्जांपल्स हमें दे सकते हैं आज जिसमें यू नो देयर इज अ मैंने इंडिकेशन? बहुत बार ये एग्जाम्पल बताया है, बहुत बार ये बताया, फिर से आज एक बार बताता हूँ कि अश्मरी शूल, उसके अंदर सुश्रुत ने बताया है कि दूसरी साइड के अपोजिट साइड के अंगूठे, पैर के अंगूठे के ऊपर विद्धकर्म का एक पॉइंट दिया हुआ है, वहां पे अश्मरी शूल मतलब रीनल कॉली की पेन जब होता है एक्टिव स्टेज में, एक्यूट कंडीशन में अगर आपके पास पेशेंट आता है तो उस अंगूठे के ऊपर अगर आपने विद्धकर्म किया तो जे आपने नीड वहां से बाहर निकाली नहीं, उससे पहले पेशेंट का पेन सबसाइड हो जाता है। इतना अच्छा और इतना फास्ट रिजल्ट कोई भी पेन किलर नहीं देती। अगर पाइंट आईवी फ्लूइड भी दिया जाए अगर पेशेंट को, वो भी आधा बोतल खत्म होने तक हमें वेट करना पड़ता है, और अगर आधा बोतल खत्म हो गया फिर भी पेन सबसाइड नहीं होता तो उसके अंदर और ज्यादा पेन किलर डाले जाते हैं और दूसरे ही दिन उसका इमरजेंसी में ऑपरेशन किया जाता है या फिर और कुछ। तो ये एक ट्रीटमेंट है जो सभी को सीखनी चाहिए इमरजेंसी के। उसके अलावा डिसमेनोरिया के पेशेंट में भी दोनों पैरों के अंगूठे के ऊपर और दोनों पैरों की रिंग फिंगर वहां पे पॉइंट है, वहां पे अगर विद्धकर्म किया जाए तो तुरंत उसमें रिजल्ट मिलता है, जर्क होने की वजह से या फिर कुछ फिजिकल ट्रॉमा, वो वॉकिंग स्टैंडिंग या फिर कुछ और लग गया कमर के ऊपर, इस तरह से भी हो सकता है, जो भी फिजिकल ट्रॉमा है उसकी वजह से अगर पेशेंट को अनबेरेबल रहा है तो उसके अंदर पैरों के रिंग फिंगर मतलब ये इसके ऊपर इसके पॉइंट के ऊपर अग्निकर्म अगर किया जाए तो वो लोअर बैकेक का रिजल्ट रो लोअर बैकेक का पेन रिलीव कर। सोचिए हमारे आचार्यों ने इतना कुछ कैसे सोचा होगा, कैसे जाना होगा, कैसे एक्सप्लोर किया होगा, कैसे यहाँ पे लिखा होगा कितने सारे पेशेंट देखने के बाद, के मतलब कमर दर्द है या पेट में कुछ चीज कुछ दर्द हो रहा है और हमें ट्रीटमेंट पैरों के अंदर करनी है। वैसे ही सर्वाइकल पेन है पेशेंट को, सर्वाइकल का कोई कोई सा भी पेन, डिस्क प्रोलेप्स है, डिस्क बल्जिंग है या फिर नर्व कंप्रेशन है, कोई भी हो सर्वाइकल के अंदर पेन है तो उसके अंदर सेम वे पैरों के अरे सॉरी हाथ की इस उंगली के ऊपर रिंग अगेन इसके ऊपर यहां पर अग्निकर्म करने से वो पेन तुरंत सबसाइड होता है। फिर ये तो अग्निकर्म विद्धकर्म की बात हुई, इट लॉट्स ऑफ प्रैक्टिस, तो आप उसके बाद उसको एक्सप्लोर कर सकते। पर अगर मेडिसिन की बात की जाए तो बहुत सारी ऐसी कंडीशंस है, जैसे कि सके पेशेंट है उस में अगर आपने तुरंत ही तिल तेल का नस्य दे दिया, दो दो ड्रॉप, नस्य पूरा नहीं देना है, दो दो ड्रॉप भी दे दिया तो भी पेशेंट का पेन
पेन ब्रीदलेसनेस श्वास जो है वो एक्यूट कंडीशन में सबसाइड होता है. दूसरी चीज अगर गरम गरम तेल का गंडूश भी पेशेंट को करा दिया तो भी होता है. कर्णवेधन एक्यूट कंडीशन के लिए भी होता है, कान के एक जो सिरा है उसका वेधन करने से क्रोनिक एज वेल एज एक्यूट ब्रीदलेसनेस या श्वास अस्थमा के पेशेंट में बहुत अच्छे से आप रिजल्ट ले सकते हैं. और हिकअप हिक्का हिचकी अगर आ रही है तो ऐसे पेशेंट में आप अगेन रसोन सिद्ध तिल तेल का नस्य देते हो उससे रिजल्ट मिलता है. उसी पेशेंट के को अगर आपने हिंगवास्टक चूर्ण या फिर ऐसे कोई एक अनुलोमक द्रव्य को चुटकी चुटकी थोड़ी थोड़ी देर में अगर सबलिंगुअली या जीभ के ऊपर लाया तो भी वो हिक्का को तुरंत शांत करता है. तो ऐसे बहुत सारी चीजें हैं जिसे हम प्रैक्टिस में इम्प्लीमेंट करके बहुत अच्छे से इमरजेंसी में रिजल्ट ले सकते हैं. और भी कुछ हो तो मुझे अभी याद नहीं. हाँ एक है हेडेक. उसके अंदर पॉइंट जितने बताते हैं जिस तरह से हम पेन रिलीव के लिए काम करते हैं उस तरह से अगर किया जाए तो हेडेक के अंदर भी अग्निकर्म से विद्य कर्म से बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है. अगर पेशेंट ऐसे बोले कि मुझे सर में जलन हो रही है दर्द जलन ऐसा बताए और आपको पित्त लगे उसमें तो एक्सटर्नल जुगुलर वेन जो है वहां से आपने रक्तमोक्षण किया. रक्तमोक्षण शुरू है अभी और पेशेंट टेबल के ऊपर ही सो जाता है. जो पेशेंट 3-4 दिनों से हृदय की वजह से सोया नहीं है. तो ऐसी बहुत सी चीजें हैं. सागर सर बता रहे हैं कि गुड़ शुंठी हाँ ये हिक्का के पेशेंट में बहुत अच्छा रिजल्ट देता है. गुड़ शुंठी या गुड़ार्द्रक का प्रयोग, गुड़ार्द्रक का नस्य स्वरस औपीडक नस्य बोलते हैं उसको, वो अगर दो दो ड्रॉप नाक में डाला जाए तो तुरंत हिक्का शांत होती है. मैंने अभी पंचकर्मा की जो है यो एक वैद्य को ही करनी चाहिए. ये सारी चीजें वैद्य को खुद डिसाइड करनी चाहिए और अगर आ रहे हो तो किसी ना किसी वैद्य के ऑब्जर्वेशन में लेनी चाहिए. ऐसे ही नहीं कि कुछ भी प्रॉब्लम हुआ और आपने ये चीजें करना शुरू कर दी बिकॉज इट इज इजीली अवेलेबल. जब हमारे पंचकर्मा के पोस्टिंग्स थे तभी बहुत सारे बैकएक के पेशेंट्स आते थे. And then, सारे conditions में हमारे जो प्रोफेसर है he doesn't used to do अग्निकर्मा, but कुछ ऐसे patients थे जिनके एक week के बाद अगर सर को लगता है that you know he is in condition के जहाँ अभी भी pain है उन्हें, then I have seen patients की वो आते हैं he can't even sit in the stool, वो बैठने की condition में भी नहीं होते हैं, and then sir decides that you know चलो let's do अग्निकर्मा. And जैसे ही एंड ही स्पेशली यूज टू डू इट इन क्षिप्र मर्म और जब वो वहां पे करते हैं हाँ तो तुरंत ही लाइक विद इन 2 मिनट्स भी नहीं लगते पेशेंट्स को खड़े होने में. एंड देन दैट स्माइल ऑन द पेशेंट्स फेस यू नो द वे दे ट्राई टू लाइक वॉक क्योंकि बहुत पेन में आते हैं वो एंड विद इन 2 मिनट्स उन्हें कुछ भी पेन नहीं हो रहा होता. तो वो देख के I just want, जब भी कोई ऐसे बोलता है कि आयुर्वेदा में रिजल्ट्स नहीं मिलते या फिर बहुत ज्यादा टाइम लगता है, sometimes I feel like documenting these things, you know, कि देखो यही मिल रहा है रिजल्ट, you know. So, ऐसी चीजें इतना मेहनत करना ही क्यों है. जो अगर नहीं मान रहा उसी को अग्निकर्म का ट्रायल दे देना चाहिए. True. And बहुत सारे अभी बहुत अपोजिशंस भी चल रहे हैं एंड बहुत सारे लोगों को बस यही अपोजिशन दे रहे हैं कि आयुर्वेद में काढ़ा के अलावा तेल के यूज के अलावा कुछ नहीं है, यू नो. तो ऐसे मतलब जब ऐसा आयुर्वेद को रिप्रेजेंट किया जा रहा है तब व्हाट इज योर टेक, तब आपको क्या लगता है व्हाट शुड बी. दो रीजंस है इसके. एक है कि लोगों को प्रॉपर पता नहीं है उस चीज के बारे में. रूट कॉज के ऊपर अगर हम जाएं तो हम ही है इसका कारण कि हम ही इतने अच्छे तरीके बता नहीं पाए हैं. कुछ कुछ पेशेंट को क्यों ऐसे पता होता है
जबकि कुछ कोई साइंस सिर्फ 200 साल पुरानी है। हम 5,500 साल पुरानी चीजें कैरी करके अब तक काम कर रहे हैं। कोई चीज 200 साल पुरानी है वो उसके बारे, उसका डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया, ट्रीटमेंट, उसका सर्जिकल अप्रोच, सारा कुछ उनको पता रहता है। यहाँ पे दर्द हो रहा है तो इट माइट बी अपेंडिसाइटिस, लेट गेट इट ऑपरेटेड रहता है। क्यों वो अपेंडिसाइटिस के पेन को लेके हमारे पास नहीं आते? कुछ गलतियां हमने भी की है एंड हमारी जनरेशन जो अभी हम कर रही है उसको वो सारी गलतियां सुधारने का मौका मिल रहा है। तो हमें अच्छे से उसके ऊपर फोकस करना चाहिए, बजाय इसके कि लोग क्यों यहाँ पे अपोज कर रहे हैं। हमारा काम बोलना चाहिए ना कि हमारी बातें। हमारे मुंह से आवाज निकले उससे अच्छा है हमारे क्लिनिक के आगे भीड़ दिखे तो पेशेंट को लगे कि यहाँ पे क्यों इतनी भीड़ है। हमारा रिजल्ट बोलना चाहिए, हमारे पेशेंट हमारी एडवर्टाइजमेंट होनी चाहिए। हमारे पेशेंट बताने चाहिए कि नहीं, यहाँ पे मैं गया था और उन्होंने मुझे 5 दिन में, 5 मिनट में, 5 सेकंड में दिया। तो ऑपोजिशन जहां पे चल रहा है वहां पे चल रहा है, वो उसकी उसका पर्टिकुलर रीजन ये शायद हो सकता है कि हमने खुद को या हमारे खुद के आयुर्वेद को इतना कम आंका है कि हम खुद भी उसको काढ़ा से आगे बता नहीं पाते। तो मैं इंटरनेशनल बात कर रहा था, हाँ जहाँ पे मतलब इतने सारे लोग बहुत अच्छी प्रैक्टिस भी कर रहे हैं, उसके सामने अगर हम देखें तो मैक्सिमम लोग ने सिर्फ इंटरनेशनली आयुर्वेदा को सिर्फ रिजुविनेटिंग या फिर ब्रेन रिलैक्सिंग, कामनेस, ऐसा और स्पा ब्यूटी पर्पस के लिए हाँ सिर्फ स्पा, इस तरह से ही रिप्रेजेंट किया हुआ है। तो लोगों की उस तरह से अलग मेडिकल रिलेटेड कुछ एक्सपेक्टेशन हमसे है ही नहीं। अगर हमने वहां पर भी इन सारी चीजों को बहुत अच्छे से रिप्रेजेंट किया होता तो हम डेफिनेटली वहां पर कुछ अच्छा सा उनको रिवॉर्ड दे पाते। सिर्फ वहां पे शिरोधारा चलती है, फेस मास्क चलता है, अभ्यंग और स्वेदन, इसके अलावा ज्यादा कुछ नहीं होता। क्यों हाँ हमारे मेडिसिन को वहां पे वैलिडेट नहीं किया जा रहा? क्योंकि हमने अब तक उस मेडिसिन को वहां पे प्रूव ही नहीं किया है। और बाकी का जो कुछ है उस वो आई एक्सेप्ट कि वहां पे टेक्निकल इश्यूज है, वहां पे परमिशंस वगैरह की इश्यूज है, पर वो फेस मास्क या शिरोधारा को क्यों मिल रही है और बाकी की ट्रीटमेंट मोडालिटीज को क्यों नहीं मिल रही? हमने उस तरह से सोचा ही नहीं है, हमने उस तरह से आयुर्वेद को देखा सीखा ही नहीं है। हमने उसको सिर्फ और सिर्फ एक अपनी आजीविका का साधन बना के रखा हुआ है कि हमें ज्यादा से ज्यादा पैसे कमाने हैं। फेस मास्क या ब्यूटी ट्रीटमेंट करके आप ज्यादा पैसे कमा रहे हो तो वो चल जाता है। आयुर्वेद से रिलेटेड हमें ज्यादा कुछ नहीं करना है। तो ये हमारा ब्रेन सेटअप हो चुका है अब तक। हम इसी इसी तरह से एक रैबिट रेस में लगे हुए हैं और वही करना चाहते हैं। हम सिर्फ पैसे कमाना चाहते हैं। ये सारी चीजें अपार्ट फ्रॉम सोसाइटी, हमारे अंदर इतने सारे लेक्यूनाज है कि अब तक आयुर्वेद ग्लोबली रिनाउंड नहीं हुआ है। जब आप बात कर रहे हैं कि आयुर्वेद अब तक ग्लोबली रिनाउंड नहीं हो रहा, मुझे एक वैद्या याद आ रही है. हर नेम इज ईशानी, वैद्या ईशानी बिंडाले. उन्होंने बीएमएस महाराष्ट्र से ही किया है, बट राइट नाउ शी इज डूइंग हर मास्टर्स फ्रॉम ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी, एंड वो नैनो टेक्नोलॉजी के हिसाब से कर रही है. एंड हर फादर एंड मदर बोथ आर वैद्य. एंड वो जो अपना रिसर्च पेपर कर रही है, शी इज वर्किंग ऑन प्रूविंग हाउ रस औषधि इज एविडेंस बेस्ड मेडिसिन. वो अभी उनका रिसर्च बेस्ड लाइक पेपर चल रहा है, एंड ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी इज फाइनली लिसनिंग टू दैट. अभी वो रिजल्ट्स, जब इतने सालों के, जब उन्होंने उनके पेरेंट्स ने इतने सालों से जो प्रैक्टिस की है, उनके जो रस औषधि के थ्रू दिखा रहे हैं सब रिजल्ट्स, नाउ ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी इज एक्चुअली टेकिंग इंटरेस्ट इन ऑल ऑफ दिस. सो ये बहुत
अच्छी ग्रेट, न्यूज़ है या इट्स इट्स बहुत ही जस्ट अच्छी न्यूज है, अमेजिंग. बहुत ही अच्छी न्यूज है। या ट्रू. एंड जब एविडेंस बेस्ड मेडिसिन की बात हुई तभी अगर आपको याद हो तो थोड़ी दिनों पहले ही मैंने एक स्टोरी पोस्ट की थी जहाँ पे एक लिखा गया था कि वुमेन जो नाइट शिफ्ट्स में काम करती है एंड ऑल दैट एविडेंस बेस्ड पेपर कि उनका मेंस्ट्रुएशन रेगुलर नहीं होता, जबकि यही बात आयुर्वेदा में 5,000 साल पहले की हुई है कि दिवा स्वप्न एंड रात्रि जागरण इज रिस्पॉन्सिबल थिंग. तो जब ऐसी चीजें देखी जाती है कि न्यू जो रिसर्च पेपर हो रहे हैं दोज आर एक्चुअली द रिफ्लेक्शंस ऑफ व्हाट आर द थिंग्स ऑलरेडी सेड इन आयुर्वेदा एंड देन दे आर क्लेमिंग कि आयुर्वेदा इज नॉट एन एविडेंस बेस्ड मेडिसिन. तो हाउ कैन वी जो हम यंग वैद्य है हम किस तरह से काम कर सकते हैं सो दैट वी कैन प्रूव देम दैट आयुर्वेदा इज एक्चुअली एविडेंस बेस्ड. यहाँ पर मेरा एक थोड़ा सा विरोध तो नहीं बोल सकते, पर थोड़ा सा ये है कि हमें खुद का पर्सपेक्टिव थोड़ा सा चेंज करना चाहिए। हमारा थिंकिंग, वे ऑफ थिंकिंग, वे ऑफ अप्रोचिंग आयुर्वेदा, वे ऑफ अप्रोचिंग सोसाइटी विथ टेकिंग आयुर्वेदा फॉरवर्ड बदलना चाहिए। जैसे कि आप अभी बात कर रहे थे कि एविडेंस बेस्ड आयुर्वेदा, मैं ये बोलना चाहूंगा कि क्यों ना इस चीज को ही थोड़ा सा चेंज किया जाए, थोड़ा सा मॉडिफाई किया जाए विदाउट चेंजिंग इट्स पर्पस। हम बोल सकते हैं कि आयुर्वेदा बेस्ड एविडेंस, दैट मेक्स परफेक्ट सेंस। जैसे हम काम करना चाहते हैं हमें उस तरह से काम करने देना चाहिए। हमारा साइंस है, हम ही इसके पैरामीटर्स फिक्स करेंगे कि इसको किस तरह से प्रूव किया जाना चाहिए। कोई दूसरा ये चीज नहीं बोल सकता। मैं अगर मेरा पोटेंशियल फिक्स करना चाहूं या फिर मेरा पोटेंशियल बताना चाहूं, मैं अगर अच्छे से रनिंग कर रहा हूं तो मुझे कोई ये बोल के नहीं मेरा पोटेंशियल फिक्स कर सकता है या फिर जज कर सकता कि आप तैर के दिखाइए। ये बहुत ही पुराना एग्जाम्पल है, घिसा पिटा एग्जाम्पल है, पर फिर भी मैं यहाँ पे कोट कर रहा हूं कि आयुर्वेदा बेस्ड एविडेंस के बारे में हमें सोचना चाहिए, ना कि एविडेंस बेस्ड आयुर्वेदा। तो आप इसके दो दो फायदे होंगे, आयुर्वेद जैसा है वैसा ग्लोबली एक्सेप्ट होगा, और दूसरी चीज ये है कि आपको जिस तरह से अपने पावर को, अपनी स्ट्रेंथ को लोगों के सामने दिखाने का मौका मिलेगा ना, उतना उस चीज में नहीं मिलेगा, क्योंकि आयुर्वेदा अपने आप में एक होल साइंस है। उसको दूसरे लोग किसी और तरीके से देख रहा है, और हम ये सोच रहे हैं कि उनको जैसा देखना है, उनको पसंद आए, उस तरह से हम आयुर्वेद को डेकोरेट करके उनके सामने लेके आए। इट इज नॉट अ डेकोरेटिव मटीरियल, इट इज द लाइफ साइंस। इट्स अ लाइफ साइंस. को उसी तरह से, उसको उसी तरह से बताना चाहिए, उसी तरह से दिखाना चाहिए। रिप्रेजेंट करना चाहिए. हम निदान निदान के बारे में हम कभी नहीं सोचते जब हम इंटरनेशनल क्लाइंट को अप्रोच करते हैं, हम सेलिब्रिटीज को अप्रोच करते हैं, जब वो हमारे पास मेडिसिन लेने आते हैं, तब हम उनको बता नहीं सकते कि आपको रात को जागना नहीं है, या फिर कुछ चीजों को मॉडिफाई करके भी उनके सामने प्रेजेंट किया जा सकता है। जबकि उनके शरीर में वात और पित्त का प्रकोप हो चुका है, वो रात रात भर जागते हैं, तो हमें उनको बताना ही चाहिए कि ये चीज है जो जिसकी वजह से आपको ये सारी चीजें हो रही है। वो करना ना करना दैट इज अप टू देम। वो अगर एक्सेप्ट नहीं कर रहे या नहीं करना चाहते तो वो उनका टेक है। हमें ये चीज उनको बतानी ही चाहिए कि ये जब तक करोगे तब तक आपका ये डिजीज क्योर नहीं हो सकता। उनको खामखा ऐसे ही एंटरटेन मत करो। एंड मुझे ये भी पूछना है दैट अपकमिंग वैद्यस जैसे अभी मैं ग्रेजुएट होने वाली हूँ एंड बहुत सारे ऐसे आपके स्टूडेंट्स हैं जो अभी ग्रेजुएट नहीं हुए हैं जो अब वैद्या की डिग्री उन्हें मिलने वाली है, देन व्हाट इज योर एडवाइस फॉर पीपल लाइक अस कि अब हम एडवाइस तो बड़े लोग कह देते हैं, बड़े वैद्य देते हैं, मैं उतना बड़ा वैद्य नहीं हूँ कि एडवाइस दे सकूं, पर हाँ मैं ये एक बात बताना चाहूंगा, हर बार यही बताता हूँ कि संहिता को संहिता की तरह पढ़ना चाहिए, उसको किसी और कंपेरेटिव साइंस से कंपेयर करके देखना नहीं चाहिए, क्योंकि वो अपने आप में एक पूर्ण ग्रंथ है,
उसमें किसी चीज की कमी नहीं है, ना ही उसमें किसी चीज की अति मात्रा में कुछ चीजें बताई गई है, वो पूर्ण है। उसके अंदर किसी भी चीज जमा करने की या फिर एड ऑन करने की जरूरत नहीं है। उसको उसी तरह से अगर समझा जाए, उसी तरह से देखा जाए, तो फिर आप जो भी क्लिनिक में करोगे ना, वो एकदम मिरेक्युलस लगेगा आपको। आपको समझ ही नहीं आएगा कि ये चीज कैसे इतने सालों पहले इन्होंने बता दी और आज तक ये चीज वैसी की वैसी हमें दिख रही है, वैसा का वैसा रिजल्ट हमें मिल रहा है। तो जस्ट इन वन लाइन, आयुर्वेद सीखना है तो उसको आयुर्वेदिक की तरह सीखा जाए, ना कि किसी और साइंस के चश्मे पहन के। जैसा देखना है, जितना दिखे उतना, आपको जितना भी दिखे, जितना भी समझ में आए, ये एक लर्निंग इज अ लॉन्ग टर्म प्रोसेस। आप लाइफ टाइम सीखते रहते हो, तो ऐसा नहीं होगा कि 5 साल में आपको सारा कुछ आ गया। मैं बजाय इसके कि मैं तो ये बताना चाहूंगा कि 5 साल में आपने जो कुछ भी सीखा है वो इंटर्नशिप में भूल जाओ और उसके बाद नया कुछ एक्सप्लोर करो, नया कुछ सीखो, क्योंकि वो चीजें आपको प्रैक्टिस में कभी काम नहीं आएगी। प्रैक्टिस में जाने के लिए जो चीज काम में आनी वाली है वो है क्लिनिकल नॉलेज। थियोरिटिकल नॉलेज ऑफकोर्स होना ही चाहिए, पर उसका प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन अगर आप नहीं कर सकते हो तो यथा खरस चंदन भारवाही, ऐसा कुछ हो जाता है हमारे साथ। तो वो चीजों को थोड़ा सा लिमिट में रख के क्लिनिकली एक्सपोजर ज्यादा रखो। आयुर्वेद को आयुर्वेदिक की तरह ही सोचे, स्रोतस को स्रोतस ही तरह ही सोचे, सिस्टम की तरह नहीं। एक एक सेंटेंस में बताऊं तो रक्त व स्रोतस वो कार्डियोवास्कुलर सिस्टम नहीं है। इस तरह से कंपेयर करके मत सोचो, क्योंकि जब तक इस तरह की कंपैरिजन रहेगी, मुझे बहुत सारे मैसेज आते हैं कि सर इसको कैसे समझे, इसको कैसे समझे, तो ये सारी चीजें जब आप सोचते हो ना, तो सोच ही गलत है। आपने जो सम्स के लिए एग्जाम्पल में जो सारी संख्या डाली वो गलत है, दूसरा आपकी जो मेथड है वो भी गलत है, तो फिर उसका जो जवाब आएगा, उसका जो आंसर मिलने वाला है, वो डेफिनेटली गलत आएगा। तो सबसे पहले सही तरीके से सोचना शुरू करो, आयुर्वेदिक को उसी की तरह सोचना शुरू करो। बहुत ही, मतलब मैं तो ये बताना चाहूंगा कि कोई कंफ्यूजन ही नहीं रहेगा। अगर आपने हृदय को या फिर रस व स्रोतस को या फिर रक्त व स्रोतस को उसी तरह से बोलना शुरू किया, रक्त व स्रोतस दृष्टि है और इसकी चिकित्सा करनी है, इसकी ट्रीटमेंट करनी है। अगर कोई नहीं समझ रहा, अभी हमारी एक ग्रुप में बात हो रही थी कि पेशेंट को किस तरह से ये सारी चीजें समझाई जाए, तो मैं समझाता हूँ उसी तरह से समझाता हूँ। उसको ज्यादा डीप में ले जाने की जरूरत नहीं है। उनको आप कंडीशन कर रहे हो तब आप बता सकते हो कि आपके शरीर में वात की हुई है और रक्त की विकृति हुई है, सिंपल वे है। तो मुझे वो चीजें ठीक करनी है, वो अगर ठीक हो गई तो आपकी सारी ये प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाएगी। पेशेंट ज्यादा एक्सपेक्ट नहीं करता ना, वो क्यों, वो दूसरे सिस्टम ऑफ मेडिसिन के अंदर अप्रोच करता है तो कंसल्टेशन में उनको 2 मिनट का भी टाइम नहीं दिया जाता और मेडिसिन के 10-15 नाम लिख के बाहर निकाल दिया जाता है। तो हम सब यही चीज को एडप्ट क्यों नहीं कर सकते कि हम हमारी सिस्टम में ही जवाब देंगे, हमारी सिस्टम में ही पेशेंट को एजुकेट करेंगे, हम बताएंगे उनको कि वात पित्त कफ क्या होता है। शुरुआत तो करो, हमारे आगे जो हमारी अपकमिंग जो जनरेशन है, नए वैद्य जो आने वाले हैं, वो सारे लोग इन सब चीजों का फायदा, मतलब गुजराती में कहावत है कि आम के पेड़ बोते चलो, आम कोई भी खाएगा, कोई बात नहीं है। तो ये चीज हम करना शुरू करें तो हमारे बाद में जो आने वाले हैं उनको उनका फायदा मिलेगा। सोसाइटी को एजुकेट करना इज द फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट थिंग। आयुर्वेद को अगर ग्लोबली एक्सेप्टेंस दिलाना है या फिर आयुर्वेद को हर जगह पे हमें लेके जाना है, आयुर्वेद के रिलेटेड मिथ अगर दूर करने हैं, तो वो सारी बेसिक प्रिंसिपल की जो चीजें हैं वो क्यों लोगों को पता है कि ब्रेन यहाँ पे होता है? पैदा हुए तब तो पता नहीं होता ना कि यहाँ पे ब्रेन है। लोगों ने बताया है, जो भी सिस्टम है उन्होंने बताया है कि यहाँ पे जो ऑर्गन रहता है वो ब्रेन है, यहाँ से हम सोचते हैं। तो इतना क्वालिटी एजुकेट हम क्यों नहीं कर पाते लोगों को? यहाँ पे पित्त धरा कला है, मज्जा धरा कला है, ऐसा क्यों नहीं बोल सकते हम?
वो दूषित हुई है, ग्रहणी दूषित हुई है, तो ग्रहणी हम बता नहीं पाते हैं कि क्या है. उसका रीजन ये नहीं है कि हमें पढ़ाया नहीं जाता, हम ये बोलते हैं कि ग्रहणी कहाँ पे है, उसको किस तरह से कोरिलेट करें, कहाँ पे देखेंगे उसको, उसे देखने की जरूरत ही नहीं है. वातपित कफ अगर नहीं दिखते दैट इज ओके, पर उसको उसके कर्म से तो आप जान सकते हो ना. ट्रू हर किसी को गवर्नेंस दिखती नहीं है, पीएम को हर किसी ने देखा नहीं है, पर उनके काम से तो हमें पता चलता है ना कि पीएम इज देयर, वो नहीं है और नहीं काम हो रहा, ऐसा तो नहीं हो रहा ना. तो वायु का कर्म देख के आप बता सकते हो ना कि वात दूषित हुआ है, पित्त दूषित हुआ है. बताओ पेशेंट को, एजुकेट करो कि ये काम पित्त का है और ये पित्त बिगड़ा हुआ है, उसके लिए आपको विरेचन करवाना है, विरेचन के इतना चार्ज लगेगा, इतना कंसल्टेशन आपको पे करना है, और इतने वक्त तक आपको मेडिसिन भी लेनी है. मेडिसिन के बाद भी आप जब सब कुछ दवाइयां बंद करोगे उसके बाद भी ये चीजें आपको नहीं करनी है. अगर ये चीजें करी, ये बहुत बड़ी गलतफहमी है और सारे लोग ऐसे मानते हैं कि आयुर्वेद रूट से दवाई ट्रीटमेंट करता है या रूट कॉज को एलिमिनेट करता है. डेफिनेटली वो करता ही है, पर रूट क्या है, जो भी निदान का सेवन पेशेंट कर रहे हैं उसी निदान का सेवन अगर कंटिन्यू बाद में भी शुरू रखा तो उनको फिर से वही संप्राप्ति बन के वो व्याधि होने ही वाला है. हम ऐसा क्लेम नहीं कर सकते कि एक बार आपने विरेचन करवा दिया या वमन करवा दिया तो आपको एसिडिटी या अम्लपित्त फिर से नहीं होगा. अगर आपने फिर से निदानों का सेवन किया तो कुछ सालों बाद फिर से आपको अम्लपित्त या एसिडिटी होने ही वाला है. इसके लिए आपको क्या करना है, सारी दवाई खत्म करने के बाद रसायन करो, रसायन के बाद भी ये सारी चीजों से परहेज रखो. ये सारे निदान है आपकी बॉडी के लिए सूटेबल नहीं है, तो उनसे आप दूर रहो, तभी आप हेल्दी रह सकते हो, तभी आपको अम्लपित्त फिर से नहीं होगा. ये फॉल्स क्लेम करना भी हमें बंद करना है. इसीलिए हम लोग सोसाइटी में एक जोक बने बैठे हैं. इसका रीजन दूसरा कोई नहीं है, हमने खुद को अच्छे से वेल रिप्रेजेंट नहीं किया है, या फिर फॉल्स क्लेम हम करते ही रहते हैं हर बारी. ट्रू सही बात. ओके बहुत आई हैव नो वर्ड एक्चुअली राइट नाउ, क्योंकि बहुत यूजफुल सेशन था, बहुत इनसाइटफुल सेशन था. आई डोंट नो हाउ टू से दिस, बट थैंक यू फॉर ऑलवेज सपोर्टिंग. लाइक मैंने आपको जब भी कॉल किया, यू नो लाइक ऑड आवर्स में भी, यू हैव ऑलवेज गिवन मी टाइम एंड हमेशा मुझे सपोर्ट किया है. एंड आई थिंक दिस इज योर स्पेशलिटी. जितने भी आपके अंडर स्टूडेंट्स हैं सारे अग्री करेंगे मेरे साथ दैट यू नो यू हैव दिस स्पेशलिटी ऑफ मेकिंग अस फील स्पेशल. आप हमें हमारी क्वालिटीज दिखाते हैं एंड यू शो अस यू नो दैट यू नो देर इज पावर इन यू एंड देन देर इज पावर इन आयुर्वेदा. सो बिलीव इन बोथ ऑफ देम. सो थैंक यू. हेलो यस यस. तो बस मुझे आपको थैंक यू कहना है आज के सेशन के लिए. इतने टाइम से जो मैं आपको परेशान कर रही हूँ कभी कभार उसके लिए. फाइनली दिस इज द डे. हमने एंड अप्रोक्स 6 महीने बाद ये सेशन किया, 6 महीने से प्लान कर रहे थे. एंड आई गेस ऑफकोर्स आई गेस ऑडियंस के भी यही चाहिए होगा दैट यू नो वी डू मोर ऑफ दिस सेशंस. तो वी विल कम अप विथ डेफिनेटली मोर डेफिनेटली टॉपिक. हम करेंगे. या यस यस अब श्योर स्टार्ट फॉर किया श्योर. है तो थैंक यू फिर फॉर इनवाइटिंग. यस सर. थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी. नो सर, इट वॉज माई प्लेजर टू हैव यू. सो थैंक यू फॉर कमिंग हियर. थैंक यू. और ये सारे ही लोगों को मेरी तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ तक रुकने के लिए, सुनने के लिए और आयुर्वेद में बिलीव करने के लिए. बिग ट्रू ट्रू. थैंक यू. जल्दी थैंक यू मिलते सर. हैं. बाय बाय. जय सुश्रुत. बाय बाय. जय श्री.